नहीं मैं तो डाली थी मैं पता नहीं लगा हाथ नहीं लगा मुझे ना कानों में दर्द करता है। अच्छा लगा मुझे हाँ ऐसे ठीक लग रहा है इधर तो बहुत गंदा लगता है ना हो जाएगा सब्जी हो रही है आराम से हो जाएगा रात तक विदाउट एनी तो क्लियर फ्राइड राइस होता अभी हमारा कुछ बोलते रहे जैसे लगे बंद करने के लिए
आधी घंटा वाला। टॉर्च जला दे। कभी कभी डाल दे तो पसीना आता है ना, कपड़ा बदलने के पहले देना चाहिए। नहीं, हल्का हल्का आराम आराम से। अच्छा बस अभी को अब कुछ नहीं करेंगे, सब्जी भात निकाल के खाना नहीं खा देते हैं बस। सुबह में नाश्ता देना। हाँ। टोस्ट रखा कर। नानी को खा देती है तो टोस्ट मंगा दो। अरे नानी नाना लोग कंजूस, नहीं, टोस्ट सुबह उन लोग तो खा ही देती है बिस्किट बिस्किट। हाँ। तो रोज खाने के बाद भी उन लोग खाते हैं ना नाश्ता। नहीं, सुबह में नाश्ता छोटा चावल बना दे। रोज तो देते हैं क्या उन लोग को, दे भी सकते हैं। हो गया भाई। तो ये है दोस्तों हमारा आज का गरीब का खाना, मगर टेस्टी खाना है। तो अगर आप लोगों को ये खाना पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा जो भी वीडियो देख रहे हैं, और कमेंट में बताइएगा कैसा लगा खाना हमारा। और दोस्तों हमें ना गरम गरम सब्जी चावल काफ़ी पसंद है, किसी चीज़ और वो भी रस वाली सब्जी काफ़ी पसंद है। तो आज मैं अपने मन के अनुसार बनाई हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।